तो आज हमारे पास एक महिंद्रा ट्रैक्टर और आज आने वाला है खेत में farmrtac ट्रैक्टर। तो हम इसकी टेस्टिंग करने वाले हैं और यहाँ पर हम चलाने वाले हैं महिंद्रा ट्रैक्टर 245D है और वो 24 HP का ट्रैक्टर है और इसे हम चलाने वाले हैं। तो चलते हैं टेस्टिंग करने के लिए भाई। तो इसकी टेस्टिंग करने वाले हैं और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कर लेना और जाते जाते सब्सक्राइब का बटन भी दबा देना। और भाई हम आ चुके हैं यहाँ पर खेत पर और आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा खेत का काम ठीक करवाना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ खेत का काम। और फाइनली पहुँच चुके हैं हम ट्रैक्टर के पास ट्रैक्टर की टेस्टिंग करने के लिए। तो भाई farmrtac ट्रैक्टर तो बहुत ही बढ़िया है, अर्जुन ट्रैक्टर से ही अच्छा है अभी और उसमें पावर भी ज़्यादा है। तो यहाँ पर मोगरा अटैच करने के लिए हम आज गए ट्रैक्टर पर और निकल गए सीधा खेत में। तो फाइनली आ चुके हैं खेत में और यहाँ पर ट्रैक्टर स्टार्ट कर हम इसे चलाने वाले हैं। और आप देख सकते हो यहाँ पर खेत का काम ट्रैक्टर कैसे ठीक करता है।
बी होईल ना आता.